फ्यूचर में। तो आज क्या 5-6 दिन हो गए मैंने लाइट ली थी तो आपको दिखाई नहीं, तो आज दिखाता हूँ। देखो पुलिस लाइट, इसका स्पीकर है। इसमें ये देखो 4 बटन है, ये पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। बढ़िया लाइट है। इसके साथ में मेरे को ये शेर फ्री मिला, देख सकते हो, मेरा प्याला बाबू। और भाई मैं यहाँ पे मेरी यूट्यूब आईडी लिखाऊंगा, जिसको भी दिखे यार सब्सक्राइब करो यार भाई, तुम्हारे भाई सब्सक्राइबर बढ़ाओ यार भाई बढ़वा दो प्लीज़। ओके तो यहाँ तक की वीडियो। ओके फॉर वॉचिंग, बाय।